भाई मुन्ना भाई ड्राइवर करे दे नहीं वीडियो मेरी नहीं बना पड़ी। ओ चाचा तू भी ब्लॉग चा नहीं मैं नहीं बना। नहीं कोई नहीं होता नहीं आ जाओ ये क्या कोई लाइक A few moments later. ये अंकल ने लगाए हुए हैं पुराने जमाने के गाने लगाए हुए हैं और ये भाई सड़क बनाने के लिए आए हुए हैं सड़क बना रहे हैं देखिए पुराने जमाने के गाने लगाए हुए हैं जरा सुने आप भी देखिए सड़क बनाने के लिए आए हुए हैं हम पहुंचने वाले हैं बस और पहुंचने वाले हैं आगे की तरफ बाल तोड़ियों के खेती में अगले खेत में वो हमारा दोस्त है इसलिए हम उससे 2-3 वाल तोड़ियाँ लेके खाएंगे अगर वो हुआ तो अब आगे जाकर देखते हैं अगर वो हुआ तो फिर चलेंगे चलो भाई चले एक भाई हैं उनकी गोलियों लेने की औकात नहीं है वो राशन लेके आ गए हैं अभी उनको भी दिखा देते हैं ये भाई हैं ये देखे पीछे से आ रहे हैं गोली एक भी नहीं है और पैसे नहीं है गोली लेने के लिए ये देखे हम आ गए हैं आगे की तरफ ये वलतोड़ी के पौधे लगे हुए हैं ये भाई वलतोड़ी तोड़ रहे हैं ये पूरी वलतोड़ियों की खेती इनकी है अच्छा मेरा एक दोस्त है वो चकोर देखने के लिए गया हुआ है ये चकोरे हैं भाई साहब ये देखे शोर करने लग गई हैं वो जा रहे हैं और ये देखे आ गए हैं ये चकोरे हैं भाई वो देखो वो भाई पकड़ रहे हैं पर पकड़ी नहीं जा रही सब्सक्राइब करें फॉलो करें थैंक यू